देखो दोस्तों, कैसे इस ट्रक ड्राइवर ने पुलिस वालों की पेंट गीली कर दी। सच्चाई सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। दरअसल यह वीडियो मुंबई का है, जहां यह ट्रक ड्राइवर अपना ट्रक लेकर कहीं जा रहा था। तभी पुलिस वाले चेकिंग के नाम से रोककर ड्राइवर से 500 रुपए की रिश्वत मांगते हैं, और जब ड्राइवर रिश्वत देने से मना करता है तो ये हरामखोर पुलिस वाले ट्रक का शीशा तोड़ देते हैं और इस ड्राइवर को डंडे से खूब मारते हैं। लेकिन यह सब कारनामे ड्राइवर का दोस्त अपने फोन में रिकॉर्ड कर लेता है। तभी ड्राइवर धमकी देते हुए कहता है कि मैं यह वीडियो तेरे बड़े साहब को दिखाकर तेरी वर्दी उतरवाऊंगा। दोस्तों, अगर इस ट्रक ड्राइवर ने सही किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।